अरे पापा का एक जूता गिर गया, चलो इसे उठाकर फेंक देती हूँ। पापा ने मुझे सिखाया है किसी की भी गिरी हुई चीज उसे वापस नहीं करते। यार दिन भर इन पौधों को मुझे पानी डालना होता है और पापा आराम से सोते हैं। आज मैं पापा को सबक सिखाऊंगी। ये लो। अरे कौन है, मुझे सारा गीला कर दिया। यार चॉकलेट बहुत टेस्टी है। पापा को कितनी बार बोला है कि रास्ते पे कचरा नहीं फेंकते। ये लो, उठाओ उसे। अरे बेटा सॉरी, अभी उठाता हूँ। चलो चलो वहाँ फेंको, आज के बाद कचरा नहीं फेंकना। यार मैं पापा को आज टेस्टी स्ट्रॉबेरी खिलाऊंगी। पापा मुंह खोलो और खोलो। बेटा आज स्ट्रॉबेरी बहुत अच्छी लगी। इस फोटो के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो।